क्या आप जानते हैं कि सुपरकार्स की स्पीड आम कारों से कितनी ज़्यादा होती है? कुछ सुपरकार्स 100 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड सिर्फ 3 सेकंड में पकड़ लेती हैं। ये कारें हर जगह ध्यान खींचती हैं। हर साल केवल कुछ 100 सुपरकार्स बनती हैं, जैसे कि लैम्बोर्गिनी और फेरारी। ये कारें न सिर्फ दिखने में खूबसूरत होती हैं, बल्कि इनमें इंजीनियरिंग की बेमिसाल तकनीक होती है। कुछ सुपरकार्स तो $1 मिलियन से भी ज़्यादा की कीमत में बिकती हैं। सुपरकारों का प्यार बस ड्राइविंग नहीं, बल्कि उनके अद्भुत डिज़ाइन और परफॉर्मेंस में है। यदि आप रेसिंग के शौकीन हैं, तो सुपरकार्स आपके लिए एक सपने की तरह है।